तेज बारिश में एक नदी उफान पर थी। एक आदमी नाव से एक नन्हा बीज फेंक देता है। बीज बहता हुआ पानी में दूर चला जाता है और एक बूढ़ी कछुए के पास अटक जाता है। कछुआ बीज को अपनी खोल के नीचे छिपा लेता है और उसे गर्मी व सुरक्षा देता है। दिन बीतते हैं, बारिश रुक जाती है। बीज से एक अनोखा पौधा निकलता है। कछुआ उसकी रखवाली करता है। एक दिन लकड़हारा पौधे को काटने आता है। कछुआ पौधे के सामने खड़ा हो जाता है। लकड़हारा रुक जाता है और कहानी यही सीख दे जाती है, ममता जानवरों में भी होती है। और ऐसी ही स्टोरी के लिए कार्टून वर्ल्ड एआई को सब्सक्राइब करें।